नमस्ते। मैं आशा डॉट तेज कदम चैनल में आपका स्वागत करते हैं। आज हम ओम की ध्वनि के बारे में बात करेंगे। ब्रह्मांड की मूल ध्वनि है ओम। पातंजल योग सूत्र में लिखा है तस्य वाचक प्रणव, अर्थात उस ईश्वर का नाम ओम है। हमारी संस्कृति की ये परंपरा है कि हम किसी भी कार्य की शुरुआत करते हैं तो ओम के उच्चारण से ही करते हैं। जितने भी मंत्रों की हम चैंटिंग करते हैं उसकी स्टार्टिंग ओम ही है, चाहे वह गायत्री मंत्र हो, महामृत्युंजय मंत्र हो, ओम नमः शिवाय हो या ओम वासुदेवाय नमः हो। सभी मंत्रों का आरंभ ओम से होता है। ओम शब्द 3 शब्दों के मेल से बना है, अ, उ और म। अ आकार यानी उत्पन्न होना, उ उकार यानी विकसित होना और म मकार यानी मौन, ब्रह्म में लीन हो जाना। ओम की ध्वनि हमें सेक्शनल ब्रीदिंग के अकॉर्डिंग करनी चाहिए। जब हम अ का उच्चारण करें तो एब्डोमिनल जो मणिपुर चक्र का स्थान है यानी पेट से आवाज़ आनी चाहिए। जब ऊ की ध्वनि हम करते हैं तो हमें हमारी हृदय चक्र, अनाहत चक्र जो स्थान है वहाँ से आवाज़ आनी चाहिए यानी थोरेसिक। और जब हम म की ध्वनि करते हैं तो क्लेविकल, कंठ से आवाज़ आनी चाहिए जहाँ पर हमारा विशुद्धि चक्र है। ओम के उच्चारण के बहुत बेनिफिट हैं। सारे बेनिफिट्स की तो हम चर्चा नहीं कर सकते, लेकिन फिर भी कुछ मुख्य बेनिफिट्स के बारे में बात करते हैं। नियमित रूप से ओम का उच्चारण करने से त्रिदोष, वात, पित्त और कफ संतुलित होते हैं। हमें मानसिक शांति मिलती है, हमारी नींद की क्वालिटी बेहतर होती है, हमारी पूरी बॉडी डिटॉक्स होती है और हृदय ब्लॉकेज की समस्या लगभग ना के बराबर होती है। हमारा थायराइड, हमारा बीपी कंट्रोल होता है, हमारा शक्ति का लेवल जो है वो अप साइड बढ़ता है, हमें एकाग्रता मिलती है, थकान व सुस्ती दूर होती है, निर्णय लेने की क्षमता विकसित होती है और सोच सकारात्मक होती है। जब हम ओम की ध्वनि करते हैं तो हमें कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए, जैसे वह स्थान जहाँ पर हम ओमकार की ध्वनि करते हैं साफ, शुद्ध, स्वच्छ, खुला व हवादार होना चाहिए। ओम का उच्चारण करते समय कमर और गर्दन सीधी होनी चाहिए। कुर्सी पर बैठकर भी ओम की ध्वनि की जा सकती है। जो लोग बैठने में असमर्थ हैं किसी भी कारणवश, वह शवासन में लेटकर भी ओम की ध्वनि का अभ्यास कर सकते हैं। जब हम ओम का उच्चारण करते हैं तो हमें सांस भर के अपनी सांस को 2 भागों में बांटना होता है, 70% और 30% की रेशो में। 70% का उच्चारण ओ और 30% म का उच्चारण करना चाहिए। ओम की ध्वनि से हमारे जीवन में ट्रांसफॉर्मेशन होता है, हमारे जीवन में बदलाव आता है। इसका प्रयोग हम करके देख सकते हैं। लगातार 21 दिन तक 21 बार ओम का उच्चारण करने से हमें अपने जीवन में ये बदलाव महसूस होते हैं। हम सुनी सुनाई बातों पर विश्वास न करें, इस 21 दिन के प्रैक्टिकल को एक्सेप्ट करें और संकल्प लेकर 21 दिन तक ओम के उच्चारण की ध्वनि का अभ्यास करें तो अपने जीवन में परिवर्तन देख सकते हैं। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद। नमस्कार।